द फूड डायरी ऑफ सुरेखा में मैं सुरेखा आप सबों का तहे दिल से स्वागत करती हूँ। ठंड के मौसम में अक्सर सर्दी, खांसी और गले में खराश हो जाती है, तो मैं हमेशा एक काढ़ा बनाती हूँ। तो सोचा क्यों ना आपके लिए ये रेसिपी शेयर करूँ। तो चलिए बनाते हैं काढ़ा। काढ़ा बनाने के लिए मैंने जो सामग्री ली है वो इस प्रकार है: तुलसी के पत्ते, काली मिर्च, लौंग, अदरक, धनिया के बीज, चीनी, दालचीनी का टुकड़ा। इस ग्लास से मैंने 3 ग्लास पानी लिया है। अब मैं गैस को ऑन कर रही हूँ। तुलसी के पत्तों को मैं तोड़कर डाल रही हूँ। काली मिर्च को थोड़ा कूट लिया है, अब उसे डाल रही हूँ। 5-6 लौंग, अदरक मैं कूट कर डाल रही हूँ। कूटा हुआ अदरक, आप चाहे तो अदरक को कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। दालचीनी के छोटे टुकड़े करके डालें। धनिया के बीज, चीनी। अब इसे मिक्स कर लेती हूँ और 10 मिनट तक अच्छी तरह उबाल आने दीजिए। अब इसमें अच्छी तरह से उबाल आ गया है, तो ये हो गया हमारा काढ़ा तैयार। अब इसे छन्नी से छान लें। ये काढ़ा आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करेगा। मैंने इसमें शक्कर डाली है, आप चाहे तो गुड़ या शहद भी डाल सकते हैं। तो ज़रूर बनाइए ये काढ़ा। इसी के साथ आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आपको हमारी अगली रेसिपी की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। तो तब तक के लिए बाय बाय।